एक प्यारा सा बकरा हरी घास के मैदान में कूदता हुआ नजर आता है। उसकी सफेद फर धूप में चमक रही है और वह खुशी से मस्ती कर रहा है। वो छोटा बकरा एक छोटे से पत्थर पर खड़ा है, अपने चारों ओर को गर्व से देख रहा है, जबकि हल्की हवा उसकी फर को लहरा रही है। वो छोटा बकरा एक तितली का पीछा कर रहा है। उसकी छोटी छोटी पंजे मिट्टी में नरम निशान छोड़ रहे हैं, जैसे वह खुशी से कूद रहा है। वो छोटा बकरा एक छोटी पहाड़ी पर चढ़ने की कोशिश कर रहा है। उसकी पूंछ खुशी से हिल रही है, जैसे वह शीर्ष पर पहुंचने के लिए प्रयासरत है। वो छोटा बकरा एक रंग-बिरंगे बगीचे में घूम रहा है, हर फूल की खुशबू को जिज्ञासा से महसूस कर रहा है, जबकि सूरज उसके चारों ओर एक गर्म आभा फैला रहा है।